हे दोस्तों, आप सभी को फिर से स्वागत है मेरे इस चैनल पर। मैं हूं सुमित और आप देख रहे हैं इन्फिनिट एंटरटेनमेंट। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, क्या आप सभी परेशान हैं अपने मोबाइल रिंगटोन को चेंज करने के लिए या फिर अपने मनपसंद रिंगटोन को अपने मोबाइल पर रखने के लिए? तो चिंता ना करें, आप कोई भी किसी भी गाने को अपने रिंगटोन बना सकते हो या फिर किसी भी गाने का कोई भी पार्ट को आप रिंगटोन बना सकते हो एक ऐप से, जो कि मैं अभी बताने वाला हूं। तो वीडियो को एंड तक देखिए। अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और वीडियो देखकर आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले प्ले स्टोर पे जाइए। जाने के बाद मेरा नेट ऑन कर लेता हूँ। प्ले स्टोर पे जाने के बाद आप सर्च कीजिए MP3 कटर, जो कि मैं पहले से सर्च कर चुका हूँ। तो आप लोग सर्च कीजिए। सर्च करने के बाद बहुत सारा ऐप आएगा। तो सबसे ईजीएस्ट जो ऐप है मैं आपको बताने वाला हूँ। दूसरा ऐप को अगर आपको अच्छा लगे तो आप डाउनलोड कर सकते हो। मैं इसके वजह से मैं कुछ नहीं बोल सकता हूँ, आपका मर्ज़ी, आप डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन जो सभी ऐप से जो एकदम इजी ऐप है उससे मैं बोल रहा हूँ, ये वाला जो ऐप है ये वाला ऐप सबसे इजी है। मैं पहले से ही आप इसे डाउनलोड करके रखा था, तो इसीलिए अपडेट मांग रहा है। तो मैं अभी इसे अपडेट नहीं करने वाला हूँ। आप लोग डाउनलोड कर लीजिए, उसके बाद में ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद ये ऐप इस तरह से दिखाई देगा। हाँ, इस तरह से दिखाई देगा। तो इससे आप कैसे बनाएं? कंफ्यूज ना हो, मैं बता रहा हूँ पूरा A to Z, आप लोग देखते रहिए। सबसे पहले यहाँ पर साइड पे जो ब्लू कलर का दिया हुआ है, इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको जो भी गाना आपका स्टोरेज से अच्छा लगे, जो भी गाना अच्छा लगे उसे आप यहाँ से सर्च कर लीजिए। जैसे कि मुझे बादशाह का गाना पसंद है, तो मैं सर्च करूँगा बादशाह। तो बादशाह का जितना भी गाना मेरे पास यहाँ पे लोड है तो वो सब आ जाएगा। तो सबसे मुझे ज़्यादा जो पसंद है वो ये वाला गाना है जो नया करके लॉन्च हुआ है। तो मैं इसे क्लिक कर लेता हूँ। आपको जो गाना आपको पसंद है वो गाना आप लोड कर सकते हो। तो लोड करने के बाद इस ऐप पर अभी लोड होने वाला है, थोड़ा टाइम वेट कीजिए। जी, अभी ये लोड होने वाला है जी। तो दोस्तों, गाना लोड हो जाने के बाद आप प्ले पर क्लिक कीजिए। प्ले पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो रिकॉर्डिंग वाला सिंबल दिया हुआ है उस पर क्लिक कर दीजिएगा। तो मैं कर रहा हूँ, यहाँ भी गाना चलेगा इसीलिए मैं बात नहीं कर पाऊँगा, तो आप देखते रहिए। और आवी केर न कर दी गल मन पीना। रिकॉर्डिंग कंप्लीट होने के बाद आप फिर से प्ले करके देख सकते हैं कि कितना तक हुआ है। जी, मेरा तो सही हुआ है। आप लोग भी देख लीजिए कैसे होता है आप लोगों का। उसके बाद में यहाँ पर जो स्टार्ट कट है यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर दिया हुआ है ऑप्शन कि आप सेव कर सकते हैं किसी भी तरह, एज ए रिंगटोन या फिर नोटिफिकेशन के लिए या फिर अलार्म के लिए। तो मैं फ़िलहाल रिंगटोन के लिए इसे सेट करने वाला हूँ। तो रिंगटोन के लिए मैंने सेट कर लिया। अभी मैं सेव कर देता हूँ। सेव करने के बाद ये मेरा हो गया, तो मैं यस क्लिक करके इसे बैक कर देता हूँ। तो देखिए, अभी दिखा रहा हूँ आप सभी को, वेट कीजिए। अभी मैं कॉल करके दिखा रहा हूँ आप सभी को कि मेरा रिंगटोन चेंज हुआ कि नहीं हुआ। 1 मिनट, आप लोग देखते रहिए। देखिए, मेरा रिंगटोन चेंज हो चुका है। फ़िलहाल मैं इसे काट दे रहा हूँ।
तो दोस्तों देखे हैं आप सभी कि मैं कंप्लीट कर चुका हूं मेरा रिंगटोन और आप सभी को प्रूफ भी दिखा लिया। तो आप सभी डाउनलोड कीजिए, डाउनलोड करने के बाद अपने अपने रिंगटोन जो भी आपको चाहिए मस्त बनाइए। ऑल द बेस्ट सभी को। जय हिंद।